ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, यह है वासा एक्सट्रैक्ट आयुर्वेदिक कफ सिरप, खांसी और श्वास रोगों के लिए एक असरदार आयुर्वेदिक उपाय। आयुर्वेदा में वासा अधतोड़ा वैसिका को श्वास का जहर औषधि माना गया है। ये कफ को पिघलाकर बाहर निकलने में मदद करता है और सांस की नलियों को साफ रखता है। इस सिरप का सेवन सूखी खांसी, बालगम वाली खांसी, गले की खराश और सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्याओं में लाभकारी है। खुराक: बड़ों के लिए 2 चम्मच दिन में 2-3 बार, बच्चों के लिए 1 चम्मच दिन में 2 बार या वैद्य की सलाह अनुसार। वासा कफ सिरप प्राकृतिक राहत बिना किसी साइड इफेक्ट के।